हेलो एवरीवन। मेरा नाम सुमन गुप्ता है और मैं शशांक प्रतिष्ठा से 78 बैच से बोल रही हूँ। मुझे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम थी खांसी की। और मैंने बहुत सारा ट्रीटमेंट लिया है, बहुत एलोपैथी मेडिसिन खाई हैं, बहुत कई साल से मेरे को सीवियर प्रॉब्लम थी, एक खांसी के साथ म्यूकस आना बहुत ज्यादा। फिर मुझे ये कुंभक थेरेपी का पता लगा और मैं अब ये ज्वाइन किया हुआ, तो मुझे इससे काफी रिलीफ है, काफी मुझे ठीक लग रहा है। और थैंक यू गुरु जी, थैंक यू राजीव जी। मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है और आगे हमेशा मैं ये करती रहूंगी।